हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X6 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, यानी कि बहुत ही कम आती है या फिर बिल्कुल ही नहीं आती है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए, आपको अपने मोबाइल फोन को सबसे पहले तो रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। ठीक है, आपको इस पेज में रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलेगा, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जैसे सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। अब दोस्तों, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होता है ना, तो इससे आपके मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ छोटी मोटी कमियां आने लग जाती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर यानी कि सिस्टम आपको अपडेट कर लेना है, अगर अपडेट नहीं है तो। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन का ना स्पीकर आपको जो है हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण मोबाइल फोन के साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपको मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी कॉटन या ब्रश की मदद से साफ करना है, ठीक है ना, या जैसे भी करके साफ कर लेना है। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको अपने स्पीकर को साफ करते समय ज्यादा ताकत या प्रेशर या दबाव नहीं लगाना है। इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने हैं, तो इससे आपके मोबाइल फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी मोबाइल फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा, सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं।